तुम्हें धोखा किसने दिया? मैंने। तुमसे प्यार कौन नहीं करता था? मैं। साला बर्बाद कौन हुआ? मैं। आज यहाँ पर अकेला कौन है? मैं। अप्रैल के बाद क्या आता है? मैं। जून के पहला क्या आता है? मैं। अबे जाता है क्या अभी? बकरी कैसी करती है? मैं। तेरी माँ का